गुड इवनिंग, नमस्ते दोस्तों, वेलकम टू हेल्थ स्कैन। आज मैं डिस्कस करूंगा कि प्रेगनेंसी में बेबी की हार्ट बीट कब आती है। कई सारे पेशेंट आते हैं, जैसे ही वो अपने बच्चे की पहली हार्ट बीट देखते हैं चेहरे पे खुशी आ जाती है और कईयों के आंखों पे खुशी के आंसू आ जाते हैं। लेकिन समझते हैं कि कब हार्ट बीट अल्ट्रासाउंड में सबसे पहले दिखाई देती है। समझते हैं सिंपल वर्ड्स में। इसको मानिए कि पिछले महीने की 1 तारीख को आपको पीरियड आया था, उसके 14 से 15 दिन बाद ओव्यूलेशन होता है, यानी कि अंडा रिलीज होगा। और अगर वो फर्टिलाइज होगा यानी कि मेल शुक्राणु से मिल जाएगा, तो उसके बाद क्या होगा, इम्प्लांटेशन, जो कि होता है 7 से 10 दिन बाद। और उस इम्प्लांटेशन होने के बाद ही आपको पीरियड मिस होते हैं और आपका यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आता है। इसको टोटल मिला के हो जाते हैं 4 हफ्ते। और जब आप हमारे पास अल्ट्रासाउंड कराने आते हैं 4.5 से 5 हफ्ते के दौरान, तो 5 से 5.5 हफ्ते में हमें सबसे पहले दिखाई देता है गेस्टेशनल सैक, यानी कि एक थैली दिखाई देती है बच्चेदानी के अंदर जिसमें आपका बच्चा डेवलप होगा। 5.5 से 6 हफ्ते में हमें दिखाई देता है योक सैक। योक सैक छोटा सा गोला स्ट्रक्चर होता है जो कि बच्चे को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। उसके बाद 6 से 6.5 हफ्ते में हमें छोटा सा मटर का दाना जैसा पी साइज एक बच्चे का एम्ब्रियो दिखता है, जिसको हम भ्रूण भी बोलते हैं, जो बड़ा होकर बच्चा बनेगा। और उसमें दिखाई देती है इस तरीके से फ्लिकर करती हुई हार्ट बीट। तो 6 से 6.5 हफ्ते में अगर हम इंटरनल सोनोग्राफी करते हैं तो हमें हार्ट बीट दिखाई देने लग जाती है। और अगर हम पेट के ऊपर से यानी कि ट्रांस एब्डोमिनल सोनोग्राफी करते हैं तो 6.5 से 7 हफ्ते तक हमें वो दिखाई देने लग जाती है। अब हम समझते हैं, कई लोग मेरे पास आते हैं, वो बोलते हैं कि बच्चे की हार्ट बीट इतनी है, डॉक्टर सही है कि नहीं। तो मैं आपको हार्ट बीट भी समझा देता हूँ कि कितनी होती है। शुरुआत में 6 हफ्ते से लेके 6 हफ्ते 3 दिन तक ये 90 से 120 के रेंज में होती है। 6 हफ्ते 3 दिन से 7 हफ्ते तक ये 120 से 140 की रेंज में चली जाती है। 7 से 8 हफ्ते के बीच में 140 से 160 के बीच में चली जाती है। और 9 से 10 हफ्ते के बीच में ये सबसे ज़्यादा रहती है, जो कि 160 से 175 की रेंज में होती है। आप फोटो भी देख सकते हैं। मैं 9 हफ्ते के 2-3 बच्चों की आपको फोटो दिखा रहा हूँ हार्ट रेट की, जिसमें 171 तक की हार्ट रेट हमने देखी हुई है। अब आगे बढ़ते हैं। 11 से 13 हफ्ते में भी ये 150 से 160 के बीच में रहती है। और 14 हफ्ते के बाद डिलीवरी होने तक ये 110 से 160 के बीच में रहती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने 2 चीज़ों का मेन ध्यान रखा कि एक 6 से 6.5 हफ्ते में इंटरनल अल्ट्रासाउंड कराने पे आपको हार्ट बीट दिखाई देगी, और दूसरा ये हार्ट बीट की रेंज क्या क्या होती है हर हफ्ते में, वो भी मैंने आपसे डिस्कस करी। तो दोस्तों, अगली वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा, अगर 6 से 6.5 हफ्ते में आप अल्ट्रासाउंड कराने गए और बेबी की हार्ट बीट नहीं दिखती है तो क्या करना चाहिए। दोस्तों, आप भी अपनी प्रेगनेंसी में बच्चे की हार्ट बीट कमेंट करके लिख सकते हैं कि कितने हफ्ते में कितनी हार्ट बीट आई, और सबसे पहले आपने कब अपने बच्चे की हार्ट बीट देखी। इसी टाइप की वीडियोस के लिए आप जुड़ सकते हैं मेरे चैनल के साथ। और जैसा कि मैं कहता हूँ, खुश रहिए, स्टे हेल्दी एंड स्टे वेल्दी, बिकॉज हेल्थ इज रियल वेल्थ। थैंक यू।